बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों वीवो Y55s का चार्जिंग का सोल्यूशन है। सोल्यूशन हमारा इसके एड्रेस होता हुआ इस पॉइंट पे जा रहा है। इस पॉइंट से होता हुआ टैग ऊपर वाली साइड पे देखिए एक रजिस्टर है, इसके ऊपर एक फ्यूज यहाँ से होता टैग इस आईसी में मूव कर रहा है। ये हमारी वोल्टेज प्रोटेक्शन आईसी है। इससे आउटपुट ट्रैक ये कैपेसिटर पर आ रहा है, यहाँ से होता टैग इस आईसी में जा रहा है। ये हमारी चार्जिंग की आईसी है। हमारे वीबस के 5 वोल्ट इस आईसी में इन होते हैं। वीबट के बनकर आगे ये ट्रैक जाता है। ये देखें एक डायोड है, इसके आगे 2 कैपेसिटर हैं, एक कोड रजिस्टर है, इसके आगे एक फ्यूज है, इसके आगे एक पॉइंट है। इस पॉइंट से सीधा हमारे बैटरी कनेक्टर पे जा रहा है।